बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरा नाम है सज्जाद अली और आप देख रहे हो मेरा यूट्यूब चैनल इलेक्ट्रिक सज्जाद अली। दोस्तों, हमारी आज की वीडियो में हम आप लोगों को सोलर डायोड्स के बारे में मुकम्मल डिटेल के साथ समझाएंगे कि कैसे आप लोगों को पता चलेगा कि हमारे सोलर के डायोड ख़राब है और सोलर हमारा काम नहीं कर रहा, मतलब सोलर वर्क नहीं कर रहा। अच्छा दोस्तों, तो जब भी आपने अपने जो आपका सोलर है ना, आपने अगर उसको चेक कराना है कि हमारा सोलर वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा है, तो दोस्तों आपने उसके वोल्ट चेक नहीं करने हैं, क्योंकि अगर आपका सोलर ठीक भी होगा तो वो वोल्ट शो करेगा, और अगर ख़राब भी होगा, मतलब उसके डायोड अगर ख़राब भी होगी तो उस हालत में भी वो आपको वोल्ट शो करेगा, क्योंकि जो आपका सोलर होता है वो 18, 19, 20 वोल्ट का होता है। ये तो उसमें डायोड इसलिए लगे होते हैं क्योंकि डायोड की मदद से वो आपकी उस एसी वोल्ट को डीसी में कन्वर्ट करवा देते हैं। तो दोस्तों, आपने डायोड चेक करने हैं, तो डायोड की मुकम्मल डिटेल इस वीडियो में आपको मिल जाएगी इंशाल्लाह। तो दोस्तों, आपने हमारी आज की वीडियो पूरी देखनी है। अच्छा दोस्तों, तो चलिए टाइम वेस्ट किए बिना स्टार्ट कर लेते हैं हमारी आज की वीडियो। दोस्तों, जस्ट इसके वोल्ट में आप लोगों की एक्सप्लेनेशन के लिए चेक करूंगा ताकि आप लोगों को पता चले कि मेरी बात में कितना वज़न है। तो जस्ट इसलिए मैं आप लोगों को इसका वोल्ट चेक करवाने जा रहा हूँ। अच्छा दोस्तों, तो सबसे पहले आपने अपने सोलर के वोल्ट चेक करने हैं इस तरह से। तो ये देखो, इसका मतलब है दोस्तों कि आपका सोलर ठीक है और इसकी डायोड का मसला है। तो फिर आपने इसको इस तरह से एक मोटर, मतलब एक 12 वोल्ट मोटर के ज़रिए या किसी 12 वोल्ट फैन के ज़रिए आपने इसको चेक करना है कि आया ये वर्क कर रहा है या नहीं। तो ये दोस्तों अभी मैंने आप लोगों के सामने इसको चेक करूँगा और इसके बाद इंशाल्लाह इसको रिपेयर भी करूँगा। तो इसको अभी हमने पॉजिटिव वायर लगा दिया है, अब इसको नेगेटिव वायर भी कनेक्ट करवा लेते हैं। तो ये पॉजिटिव कनेक्ट कर दिया है दोस्तों मैंने, अभी ये नेगेटिव। तो दोस्तों आप देख सकते हो कि ये इस 12 वोल्ट फैन को नहीं चला रहा, मतलब इस सोलर की डायोड में मसला है। अच्छा दोस्तों, जब भी आपने किसी सोलर के डायोड चेक करने होंगे तो सबसे पहले आप लोगों ने सोलर के जो कनेक्शन होते हैं, जो 4 वायर होते हैं सोलर के, उसको आप लोगों ने सोलर प्लेट के डायोड से अलग करने होंगे। अगर आप इसको अलग नहीं करोगे तो आपको डायोड के ख़राब और ठीक होने की, मतलब ख़राब और ठीक होने का पता आपको नहीं चलेगा कि डायोड ख़राब है या ठीक है। तो आपने इस तरह से इसको अलग करना है। उसके बाद आपने सेम इसी तरीके से डायोड चेक करने हैं। अगर आपका डायोड वैल्यू शो नहीं कर रहा या बिल्कुल खामोश है, मतलब जब ठीक डायोड होता है तो वो अपना एक वैल्यू 60 से लेकर 120, 150 तक वैल्यू शो करता है किलोमीटर। इस तरह से इस डायोड की वैल्यू आप चेक करो दोस्तों। तो ये आप लोगों को इस तरह, मतलब अभी ये 102 शो कर रहा है। तो अभी ये जो डायोड है दोस्तों, ये सारे के सारे ख़राब है। तो अभी इसके सारे डायोड हम चेंज करेंगे, लेकिन हम इसमें सिर्फ 9 डायोड लगाएंगे दोस्तों। अगर आप इसमें 3 डायोड भी लगाओगे तो ये वर्क करेगा और ज़बरदस्त वर्क करेगा। तो अभी दोस्तों इसके डायोड को जल्दी से मैं ओपन करवा लेता हूँ और इसमें दूसरी डायोड को इंस्टॉल करवा लेता हूँ आप लोगों के सामने। सेम इसी तरीके से दोस्तों आपने इसके डायोड निकालने हैं और सेम इसी तरीके से आपने इंस्टॉल भी करने हैं और डायोड। और उसके बाद इंशाल्लाह दोस्तों आप लोगों के सामने अभी इसका अगेन चेकअप भी करूँगा कि ये इस सोलर ने काम स्टार्ट कर दिया है या नहीं। तो आई होप दोस्तों आप लोगों को ये वीडियो बहुत पसंद आएगी। दोस्तों हमारे साथ रहिएगा, अभी मैं इसके डायोड चेंज करवाने जा रहा हूँ जल्दी से।
इसको आप लोगों के सामने अगेन चेक करवाने जा रहा हूँ। तो आप लोग देख सकते हो ये अभी दोस्तों वैल्यू शो करवा रहा है, मतलब इससे पहले ये डायोड वैल्यू शो नहीं करवा रहे थे। तो अभी दोस्तों इसमें हमने डायोड लगा लिए हैं। अब इसके सोलर प्लेट मतलब इसके सोलर के जो कनेक्शन है उसको दोबारा डायोड प्लेट के साथ कनेक्ट करवाने जा रहा हूँ या सोल्डर की मदद से। तो अभी उसको मैं दोबारा कनेक्ट करवा रहा हूँ और उसके बाद अभी इंशाल्लाह इसको आप लोगों के सामने अगेन DC 12 वोल्ट मोटर या फैन की मदद से आप लोगों के सामने अगेन चेक करूँगा। अच्छा दोस्तों, ये अभी मैंने इसको ये 12 वोल्ट का मोटर लगा लिया है और आप लोग देख सकते हो कि इसने मोटर को ज़बरदस्त तरीके से मतलब इसने इस 12 वोल्ट फैन को ऑन कर दिया, सीलिंग फैन को। आई होप दोस्तों आप लोगों को हमारी ये आज की वीडियो बहुत पसंद आई होगी। दोस्तों वीडियो पसंद आने की सूरत में आप लोगों ने हमारी वीडियोस को लाइक और साथ में हमारी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना।